हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबको हमारे यूट्यूब चैनल रंजन शेख पर। आज हम बात करेंगे टावर क्रेन का जो हाइड्रोलिक पंप होती है, जो कि हाइड्रोलिक मोटर का जो पंप होती है, अगर उसका अंदर का जो ऑयल होती है हाइड्रोलिक ऑयल, वो अगर ख़राब हो गया, अगर वो ऑयल अगर डैमेज हो गया तो उसको अगर चेंज करना हो तो कैसे चेंज करोगे, उसका प्रक्रिया क्या है, उसका सिस्टम क्या है चेंज करने का, उसी के बारे में आज हम इस वीडियो में बात करेंगे। चलिए दोस्तों, देर ना करते हुए वीडियो की टॉपिक को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं टावर क्रेन का जो पंप होती है हाइड्रोलिक पंप, अगर उसका अंदर का जो है ऑयल होती है तो वो ऑयल क्या होती है, काफ़ी जो है दिन चलने के बाद वो ऑयल जो है चलते चलते खुद ख़राब हो जाती है, जिसका कलर ही जो है वो वाइट में आ जाते हैं। तो अगर ऑयल अगर ख़राब हो गया, अगर ऑयल का कलर ही अगर पूरा वाइट हो गया, तो क्या जो प्रेशर जो है जो सिलेंडर में आना चाहिए वो प्रेशर वो क्रिएट नहीं करता, और बहुत ही स्लो जो है टावर क्रेन आप जैकिंग कर पाओगे, पूरा फास्ट में जैकिंग नहीं कर पाओगे। प्रॉब्लम का सामना अगर आप कर रहे हो तो आपको ध्यान देना है कि आपको जो ऑयल है हाइड्रोलिक पंप का, वो ऑयल आपको चेंज करना पड़ेगा, क्योंकि ऑयल ख़राब होने के बाद जो है उसका जो क्षमता होती है वो कम हो जाती है, और वो जिस क्षमता में उसको काम करना चाहिए इतना क्षमता में वो काम नहीं कर पाते हैं। तो ऑयल को चेंज कैसे करें, जैसे कि आप देख पा रहे हो हम लोगों ने ऑयल को चेंज किया था। तो सबसे पहले आपको इस तरह का स्टेजिंग बनाना है, स्टेजिंग बना के जो है उसमें चेन पुली डालना है, और चेन पुली डालने के बाद आपको जो है आपको ओपन करना होगा। ओपन करने के बाद आपको इस जगह से लिफ्टिंग का जो डिसाइकिल है वो डाल के आपको उसको चेन पुली से आपको हाइट करना पड़ेगा, और चेन पुली से उसको हाइट करने के बाद फिर जो है ऑयल को आप देख सकते हो, जो मेरा जो हाइड्रोलिक का जो पंप है उसका ऑयल का कलर किस तरह से हो गया आप देख सकते हो, मतलब पूरा डैमेज हो चुका है ऑयल, तो उसको अभी चेंज करना है। तो हम लोगों ने क्या किया, जैसा आप देख पा रहे हो डिस्प्ले में, इस तरह से जो है जुगाड़ लगा के जो हम लोग जो ऑयल को चेंज किया, ताकि ऑयल स्लैब पे ना गिरे, उसको डायरेक्टली मिट्टी पे गिरना चाहिए, क्योंकि स्लैब पे गिरेगा, कोई भी फ्लोर में गिरेगा तो काफ़ी वहाँ पे जो है वो अच्छा नहीं दिखेगा और स्लिप होने के भी चांस रहेगा, क्योंकि ऑयल जो है वो डैमेज है। तो आपको कहीं भी स्लैब पे अच्छे जगह पे नहीं गिराना है, जहाँ पे कोई आदमी जाते नहीं है और जहाँ पे कचरा है या तो मिट्टी है, उधर आपको ऑयल को गिराना है। तो हम लोग इस तरह का जुगाड़ लगा के ऑयल को जो है सीधा मिट्टी में गिराया, आप देख सकते हो डिस्प्ले में। जितना भी टैंक के अंदर ऑयल था, सारे ऑयल को जो है हम लोगों ने इस तरह से जुगाड़ लगा के पूरा मिट्टी में ऑयल को गिरा दिया। तो गिराने के बाद फिर इसको अच्छी तरह से क्लीन करना है, जैसे कि आप देख पा रहे हो पूरा टैंक को आपको क्लीन करना है, और क्लीन अच्छा से क्लीन करने के बाद ही आप दूसरा ऑयल जो है इसमें इंस्टॉल कर सकते हो। तो ऑयल जो है नया वाला जब आप इंस्टॉल करोगे उसके अंदर इनपुट करोगे तो आपको ध्यान देना है, नीचे जो आपको डिस्प्ले दिख रहा है वो डिस्प्ले का मार्किंग का लेवल में आपको ऑयल जो है उसमें इनपुट करना है। आपको पूरा ऑयल जो है पूरा मतलब जो टैंक है उसका पूरा मतलब एंड तक नहीं भरना है, आपका जो ऑयल भरना है वो डिस्प्ले का जो लेवल है उतना तक ही आपको ऑयल भरना है। ज़्यादा भर दोगे तो फिर आगे बहुत प्रॉब्लम आने वाले हैं, इसके लिए पूरा आपको ऑयल नहीं भरना है, जो डिस्प्ले का जो लेवल है उसी हिसाब से आपको ऑयल भरना है। तो ये बहुत ही आसान तरीका है, जो कि अगर पंप का जो ऑयल है वो ख़राब हो गया तो उसको चेंज करने का बहुत ही आसान तरीका है, कोई कठिन काम तो नहीं है। हम लोगों ने इस तरह से ऑयल को चेंज किया था, आप भी कर सकते हो, कोई भी क्रेन हो आपका।